हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। गाइस मैं जा रहा हूँ सर्विस कराने बाइक की। ये रहा हमारा बाइक और धुंध आज बहुत ठंड है यार, आज ही जाना था हमको भी। चलो चलते हैं यहाँ। ਅਸੀਂ पहुंच गए एजेंसी से आएगी जन। हाँ देखो ये एजेंसी है, ये साडा मोटरसाइकिल। चलते हैं इसकी सर्विस करा के लेके आने। A few moments later. देखो मोटरसाइकिल की सर्विस हो गई है, डॉक्यूमेंट हम चलते हैं घरे। मैं जा रहा है घरे जाते तो अपने बाल कटाने जा रहे हो। क्या जा बन रखा करके बाल कटावे हूँ बाल। तो गाइस बाल कटा लेने घर जाके सैट करा बालों हूँ तो आई बने हुए ने। तो चलते हैं हम सीधा घर जाने तो पहला कुलचा खा लिए, कुलचा खा के जाने घरे। साने कुलचा ले लिया, जा रहे सीधे घरे जावांगे। हेलो गाइस मैं आ गया दुकान से। तो देखो जी सामने दुकान है ना, ये साड़ी दुकान है। तो हूँ फिलहाल तो बाहर ही फिर रहा मैं घर तो सीधा दुकान से ही आ गया सीगा। फिर सोचे चल जाने आ। देखो इधर का माहौल मिलते हैं। देखो हूँ